तो ये देखें जी, ये हमारा कीबोर्ड है। पहले मैं आपको उस पर थोड़ा सा ना टाइपिंग करके दिखा देता हूँ कि इशू क्या है। तो देखें, जैसे कि ये मैं टाइप कर रहा हूँ मेरा नाम, सॉरी, ये देखें, ये तो ठीक आ रहा है। अब मैंने कोई सिंबल टाइप करना है तो मैं ये शिफ्ट दबाऊंगा और मैंने ऐड टाइप करना है। देखें, ये ए का निशान नज़र आ रहा होगा आपको। मैं ये टाइप करना चाह रहा हूँ, मैं शिफ्ट दबाता हूँ नॉर्मली और 2 दबाऊंगा तो नॉर्मली ये आना चाहिए। लेकिन देखें स्क्रीन पे इस टाइम क्या आ रहा है, मैंने शिफ्ट दबाया, 3 दबाया, देखें कीबोर्ड पे क्या है और आ क्या रहा है, 4 दबाया, सही आ गया। ठीक है, तो इसमें जो है काफ़ी जो डिफरेंस आ जाता है। जिस तरह ये लाइन है, काफ़ी चीज़ें सही आती हैं, काफ़ी चीज़ें जो है वो डिफरेंट है क्योंकि लैंग्वेज का फ़र्क आ जाता है। तो देखें शिफ्ट दबा के मैंने ये नीचे वाला लाइन दबाया, ये मैं लगाना चाह रहा था असल में। ये देखें, ये लाइन में लाना चाह रहा था जो कीबोर्ड पे नज़र आ रही है, तो ये मुझसे नहीं आ रही थी। तो फिर मुझे पता चला कि ये इशू क्या हो रहा है। ये देखें, ये दूसरी लाइन आ रही है। तो इस तरीके से ये जो है ये डिफरेंस आ रहा था। तो अब अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम है खालिद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल फ्रेंड्स क्लब टेक। दोस्तों, हमेशा की तरह आज मैं फिर से हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। अभी कुछ देर पहले मैं अपनी वीडियो का जो है यूट्यूब पे टाइटल जो है ना वो लिख रहा था, तो मुझे कुछ इश्यूज़ जो है वो फेस करना पड़ा कि मैं जब टाइटल लिख रहा था तो उसमें कुछ सिंबल्स वगैरह जो सीधी लाइंस हैं वो मैं लगाना चाह रहा था। तो जब मैंने वो शिफ्ट दबा के वो सिंबल को प्रेस किया तो नॉर्मली तो वो आ जाते हैं सिंबल, जब शिफ्ट दबा के हम प्रेस करते हैं, तो अब नहीं आया। तो मैंने 3-4 दफ़ा मुख्तलिफ़ कीज़ ट्राई की तो नहीं आया। तो मैं थोड़ा सा परेशान हुआ कि यार ये क्या सीन हुआ है कि वो लाइंस वगैरह क्यों नहीं आ रही, या शिफ्ट 3 दबा के जो हैश आता है तो वो क्यों नहीं आ रहा, या शिफ्ट 2 दबा के जो ऐड का बटन आता है @yahoo.com, इस तरह आप समझ लें, आप इजी हो जाएगा, तो वो क्यों नहीं आ रहा। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ कि जैसे कि ये कीबोर्ड है, ठीक है ना। अब ये सिम्बल्स मैं आपको दिखाता हूँ कि ये देखें, अब ये 2 पे है ऐड, ये ऐड नज़र आ रहा होगा। तो ये मैंने शिफ्ट दबाया, यहाँ से ये 2 दबाया, ठीक है, 2 दबाऊंगा तो जो है वो ऐड आ जाएगा। इसी तरीके से मैं यहाँ से शिफ्ट दबा के 3 दबाऊंगा, हैश आएगा। फिर ये लाइन है यहाँ पे, फिर शिफ्ट दबाया तो ये लाइन जो है एक आ जाती है। मतलब मुख्तलिफ जो है वो सिंबल्स वगैरह आ जाते हैं इस तरीके से। तो अब जो मैं टाइटल लिख रहा था तो उसमें मुझे कुछ सिंबल्स वगैरह लगाने थे, लाइंस लगानी थी, ताकि उसके बाद दूसरा जो है वो कीवर्ड मैं यूज़ कर सकूं उसके बाद, लेकिन वो नहीं आया। तो आप ये वीडियो देख रहे हैं तो यकीनन आपके साथ भी यही इशू फेस आपको आ रहा होगा। अगर नहीं भी आ रहा है फिर भी आप वीडियो इसलिए देख रहे हैं कि भी अगर इन केस आपका फ्यूचर में ये इशू पेश आता है आपके साथ तो आप उसको किस तरीके से सॉल्व कर सकेंगे। तो मेरा वीडियो बनाने का मकसद भी यही था कि अगर आपके साथ फ्यूचर में इस तरह का कोई इशू आता है या अभी आया हुआ है तो आप उसको ईज़िली किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। बहुत आसान और सिंपल सा तरीका है। थोड़ी सी आपको सेटिंग्स करनी है। मेरे पास जो पीसी है इसमें विंडोज़ 10 है, तो मैं आपको विंडोज़ 10 में करके दिखाऊंगा। कोई भी आपके पास विंडोज़ हो, आपने जस्ट वो सेटिंग उसी तरीके से होगी, तो आपने वो जाके सेटिंग्स करनी है। तो मैं आपको जो है पीसी के ऊपर लेकर चलता हूँ और वहाँ पे बाकायदा जो है प्रैक्टिकली तौर पे करके दिखाता हूँ कि आप इसको कैसे रिज़ॉल्व कर सकते हैं। जस्ट आपका 1 मिनट लगेगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। उसके बाद जो फिर आप नॉर्मली जो टाइपिंग करते हैं कीबोर्ड पे, तो वो उसी तरीके से नॉर्मली जो है आप टाइपिंग कर सकेंगे। उसी तरीके से आप सिम्बल्स वगैरह जो जिस बटन के ऊपर लगा हुआ है उसी तरीके से आएगा। इशू ये होता है कि हम जो लैंग्वेज यूज़ करते हैं इंग्लिश की, वो हम करते हैं जो हमारी जो नॉर्मल हमारे पाकिस्तान में ज़्यादातर होती है वो होती है इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट्स। हम कौन सी सेट कर लेते हैं, हम कर लेते हैं इंग्लिश यूनाइटेड किंगडम की। दोनों के अलग-अलग थोड़े से पैटर्न है, ठीक है ना। उनकी टाइपिंग की भी थोड़ी सी पैटर्न है, उनकी जो वर्डिंग है, जो उनके स्पेलिंग्स होते हैं उनमें भी थोड़ा सा डिफरेंस आता है, ठीक है। तो जब हम इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट्स से इंग्लिश यूनाइटेड किंगडम पे आ जाते हैं तो ये फिर हमें कीबोर्ड पे थोड़ा सा हमें देखने को प्रॉब्लम मिलता है, क्योंकि हमारे पास जो कीबोर्ड्स होते हैं वो इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट्स वाले होते हैं, ठीक है। वो किंगडम वाले भी होते हैं, लेकिन जो नॉर्मली हम पाकिस्तान में यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं तो वो यूनाइटेड स्टेट्स वाले होते हैं, तो उनकी जो सेटिंग होती है वो अलग होती है। तो हमें जो कीबोर्ड हमें सेलेक्ट करना है सेटिंग्स में जाके कंप्यूटर के, तो वो यूनाइटेड स्टेट्स वाला करना है, उसको डाउनलोड करना है। वो कैसे होगा तो वो सारा कुछ मैं अभी आपको बता रहा हूँ। वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा, उम्मीद है आपको पसंद आएगी। तो चलिए वीडियो कंप्यूटर की स्क्रीन पे मैं आपको
अब क्या करना है हमें, अब हम जो है इसको सही करते हैं। अब देखें ये जो है, अब हमने क्या करना है, सिंपली देखें यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा ये इंग्लिश, ये मैं शॉर्टकट तरीका बता रहा हूँ, आपके यहाँ पे भी आ रही होगी इंग्लिश। आपने इस पर क्लिक करना है, एक लिस्ट आपके सामने ओपन होगी, यहाँ पे लिखा हुआ है लैंग्वेज प्रेफरेंस, और इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो एक पेज जो है वो आपके सामने जो है ओपन हो जाएगा। ठीक है, आपने क्या करना है, सिंपली यहाँ पे आपने ये ऐड अ प्रेफर्ड लैंग्वेज पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे बहुत सारी लैंग्वेजेस आपके सामने आ जाएंगी। आपने यहाँ पे टाइप करना है इंग्लिश यूनाइटेड। जैसे ही आप करेंगे तो देखिए एक यूनाइटेड किंगडम है, एक यूनाइटेड स्टेट्स है। आपने ये यूनाइटेड स्टेट्स वाले पे क्लिक करके यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है और ये आपके पास इंस्टॉल हो जाएगी। तो मैंने ये ऑलरेडी जो है इंस्टॉल्ड की हुई है। ठीक है, तो पहले मेरे पास जो इंस्टॉल थी वो थी इंग्लिश पाकिस्तान, इस वजह से वो थोड़ा सा इशू आ रहा था। और ये देखिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। उसके बाद इसको मिनिमाइज़ कर लें आप यहाँ से, और ये देखिए ये इंग्लिश वाला करेंगे तो देखिए यहाँ यूनाइटेड किंगडम पाकिस्तान ये लिखा हुआ आ रहा होगा, इसको हम करेंगे यूनाइटेड स्टेट्स कीबोर्ड यूएस पे। अब जैसे ही हमने इसको जो है यूएस पे क्लिक किया तो अब देखें मैं आपको जो है वो करके दिखाता हूँ। ये देखें जैसे ही मैंने शिफ्ट करके 2 दबाया तो ऐड आ रहा है, 3 दबाया तो हैश आ रहा है, ये दबाया तो देखें ये लाइंस आ रही हैं। ठीक है, तो अब जो कीबोर्ड पे नज़र आ रहा है वही चीज़ शिफ्ट के ज़रिए भी आ रही है, क्योंकि ये हमारा कीबोर्ड जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स का है, ना कि किंगडम के पैटर्न पे है। तो इस तरीके से आप लोग जो है वो ये कर सकते हैं। मज़ीद अगर आपको फिर भी यहाँ पे अगर आपके ऑप्शन नहीं आ रहा, यहाँ पे अगर आपको ऑप्शन नज़र नहीं आ रहा तो आप क्या करेंगे, यहाँ स्टार्ट में आना है, यहाँ पे आपने लिखना है लैंग्वेज। ये देखिए लैंग्वेज लिखेंगे बहुत सारे ऑप्शन आपके सामने आएंगे। ये लैंग्वेज सेटिंग्स पे आप आ जाएंगे तो ये ओपन हो जाएगी आपके सामने दोबारा से वही सेटिंग। ठीक है, दोबारा दिखाऊं, स्टार्ट में आएंगे, यहाँ पे लिखेंगे लैंग्वेज और ये पहला ऑप्शन आएगा लैंग्वेज सेटिंग, इस पर क्लिक करेंगे तो फिर आपके सामने वही ओपन हो जाएगी। तो यहाँ से फिर जो है आप अपनी लैंग्वेज ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो के हवाले से जो है समझ आ गई होगी। अगर आपका ये इशू आपके सामने आया है तो रिज़ॉल्व हो गया होगा, अगर नहीं भी हुआ तो फिर आप मुझसे जो है मज़ीद पूछ सकते हैं। मुझे जो है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या मुझे आप इंस्टाग्राम आईडी पर मैसेज कर सकते हैं, या व्हाट्सएप पे कर सकते हैं। लिंक्स जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप वहाँ पर जाके लिंक्स पे क्लिक करेंगे, आप मुझ तक पहुँच जाएंगे और मुझे मैसेज करेंगे तो मैं फिर इंशाल्लाह आपको रिप्लाई दूँगा। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को कर दीजिए लाइक और शेयर करें अपने तमाम दोस्तों के साथ, ताकि अगर उनको भी इस तरह का कोई इशू फेस हो रहा हो तो वो उसको सॉल्व कर सकें। मज़ीद जो है आप अगर हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल फ्रेंड्स क्लब टाइप को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के जो बटन है, जो घंटी का बटन है, उसको दबा दीजिएगा, ताकि जो भी वीडियोज़ मैं नेक्स्ट अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और हमारी वीडियोज़ को वॉच कर सकें। तो इंशाल्लाह मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए दुआ में रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।